और ये कांग्रेसमैन ने बड़ी मजबूती दे नाल ये गल कही कि उन्होंने कहा कि भी मैडम स्पीकर आई राइज टू रैकगनाइज द नवंबर 1984 एंड टाई सिख रॉयट्स इन इंडिया आलसो नोन एज सिख मैसैकर। ये कांग्रेसमैन ने बर्नेंडन बॉयल पेंसिलवेनिया तो फस्ट लिख सिख लाइफ वॉज टेकन अर्ली दैट मॉर्निंग द वायलेंस दैट लास्टड थ्री डेज resulted in thousands upon thousands of casualties in the Sikh community. In the aftermath of massacre, it was reported that nearly 20,000 were forced to flee, leading to countless displaced people. Okay, Madam Speaker, remembering the Sikh massacre is a pivotal and historical step in the fight for justice and accountability for the families of all those victims. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਮ ਅਦਾਬਰਜ਼, ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਅਨਿਲ ਕੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਟੀਵੀ 84 ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਖਾਲਸਾਨਾ ਫੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਸੰਚਾਲਕ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਸਾਨੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਆਏ ਦੇ ਐਮ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ੀਆ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ ਨੀਲਮ ਕੌਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਿਆਣੇ ਟੀਵੀ 84 ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਜ 3 ਨਵੰਬਰ 2021 ਵੀ ਕੱਤਕ ਨਾਨਕ ਸ਼ਾਹੀ ਸੰਮਤ 553 ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸੀਏ ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਇਨਸਾਫ਼ ਤੇ ਪੈਰਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਟੀਵੀ 84 ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਪੈਕਟਰਮ ਕੇਬਲ, ਆਸਿਨ ਕੇਬਲ, ਬੈਲਫਾਈ ਕੇਬਲ ਕੈਨੇਡਾ, ਰੋਕੂ, ਜਾਦੂ ਬਾਕਸ, ਸ਼ਾਵਾਂ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਰਾਹੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਸਟ੍ਰੀਮਿੰਗ ਐਂਡ ਆਈਪੀ ਬਾਕਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਨਾਲ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨਾਲ ਫੇਸਬੁੱਕ ਰਾਹੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ। ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਨੂੰ ਐਂਡਰਾਇਡ ਐਂਡ ਐਪ ਸਟੋਰ ਤੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜੋ ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 24 hours ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਿਊਅਰਸ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਟੀਵੀ 84 ਲਈ ਦਸਵੰਦ ਕੱਢਣ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦਸਵੰਦ ਨੈਟਵਰਕ ਵੱਲੋਂ 5 ਨਵੰਬਰ ਦੁਪਹਿਰ 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਦਸਵੰਦ ਵੀਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। 5 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ 14 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਦਸਵੰਦ ਨੈਟਵਰਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਟੀਵੀ 84 ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹਰ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ $400 ਤੱਕ ਮੈਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਸੋ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦਸਵੰਦ ਨੈਟਵਰਕ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਟੀਵੀ 84 ਨੂੰ $400 ਡੋਨੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਦਸਵੰਦ ਨੈਟਵਰਕ 400 ਮੈਚ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ $800 ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਵੇਗਾ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦਸਵੰਦ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਡੋਨੇਟ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਹਾਈ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਡੋਨੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ $400 ਤੱਕ ਡਬਲ ਦਸਵੰਦ ਨੈਟਵਰਕ ਵੱਲੋਂ ਡਬਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਸੋ ਵਿਊਅਰਸ, ਯਾਦ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਦਸਵੰਦ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈ ਉਹ 5 ਨਵੰਬਰ ਦੁਪਹਿਰ 12 ਵਜੇ ਦੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਵਜੇ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮਹੀਨਾਵਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਦਸਵੰਦ ਲਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮੰਥਲੀ ਰੈਕਿੰਗ ਰਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸਦੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ www.dvnetwork.org/TV84 ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ 5166619 1984 ਜਿਹੜੀ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਾਂ ਨੰਬਰ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਸੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਊਅਰਸ, ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਵੰਬਰ 84 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖਦਾਈ ਹਫ਼ਤਾ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਦਿਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਨਸਰਕੁਸ਼ੀ ਦੇ। ਸੋ 37 ਵਰ੍ਹੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤ ਭਰ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸਿੱਖ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਨਾ ਭੁੱਲਣ ਯੋਗ ਅਤੇ ਨਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਯੋਗ ਵਰਤਾਰਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਚੱਕ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਅਮਰੀਕਨ
सिख कॉकस वालों एक जूम कॉन्फ्रेंस इस मुद्दे ते की गई जिस विच कई कांग्रेसमैन स्कॉलर्स ने जड़ा हिस्सा लिया। सो होर थावां ते भी नवंबर 84 नसल कुशी नाल संबंध जड़ी एक्टिविटी जड़ियां होईयां ने, सो इस बारे आपां गलबात करन जा रहे हैं। सो असीं चाहवांगे कि तुसां नाल इसी तरह ही बने रहना। देखण सुन लई तुहाडा सब दा बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब की विचार ने? देखो सब तो पहला तो असीं दसवंध नैटवर्क दा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। ये पंथक वीर ने, भैणा ने, और इन्होंने इस नैटवर्क राही जिन्हिया भी ऑर्गेनाइजेशंस, खास तौर पर सिख ऑर्गेनाइजेशंस, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, कौमी काम लई, इंसानी ह्यूमैनिटेरियन काम लई लगियां हुई ने, उन्होंने इन्होंने ठुमणा दिता मैचिंग ग्रांट जिदे लई लफज कॉमनली कहा जाता है। और उन्होंने जिन्ना भी अमाउंट रखे है उहदे च जिवें मैक्सीमम जे 400 दी डोनेशन कोई इंडिविजुअल करदा है ते उस नूं 400 उह मैच करनगे। और ये भी असीं दसदे ही है कि जिहड़े भी डोनेट करन वाले ने उह नॉन प्रॉफिट स्टेटस है TV84 दा जां ग्लोबल सिख मीडिया इंक दे थले, उह अपनी टैक्स स्टेटमेंट दे विच वी उहदा कंसेशन ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਐਡਰੈਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਇਹ 5 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ 14 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਹੈ। 5 ਨਵੰਬਰ ਦੁਪਹਿਰੇ 12 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਡ ਅੱਡ ਤਰੀਕੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ TV84 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸੱਚ, ਹੱਕ, ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤੀ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਵੰਗਾਰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਅਕਲੀਅਤਾਂ, ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਹੋਣ, ਦਲਿਤ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹੋਏ, ਆਦਿਵਾਸੀ ਹੋਏ, ਭਾਰਤ ਦੇ 200 ਮਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣ, TV84 ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਹਕੂਮਤਾਂ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਟੱਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਘਬਰਾਹਟ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਓਪਨਲੀ ਐਸੋਸੀਏਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਨੋਨ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਓਪਨ ਰੈਕਰਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਟੈਕਸ ਰਿਟਰਨਸ ਨੂੰ, ਔਰ ਇਹ ਅਮਰੀਕਨ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਪੂਰਾ ਲੈਂਸ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਵਿਦ ਇਨ ਦਾ ਲਾਅ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਓਪਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਡੋਨੇਟ ਕਰੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡੋਨੇਸ਼ਨ 10,000 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਡਾ 20,000 ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਬਾਏ ਵਨ ਗੈਟ ਵਨ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਗਿਵ ਵਨ ਐਂਡ ਗੈਟ, ਵੀ ਵਿਲ ਗੈਟ ਦਾ ਅਦਰ ਵਨ। ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਦੀ ਯਾਦ ਦਹਾਨੀ ਵਾਲਾ ਹਫ਼ਤਾ, ਪਿਛਲੇ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਗੱਦੀ ਦਿਵਸ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਮੁਤਾਬਕ 1.5 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। 2019 'ਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ 550 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡ ਗੈਦਰਿੰਗ ਸੀ। ਔਰ ਫਿਰ 2020 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ, COVID-19 ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਅਜੇ ਵੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੋਵਿਡ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਰੈਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨਸ, ਮਾਸਕ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੰਪਲਸਰੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਾਰ ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਉਸ ਗੈਦਰਿੰਗ ਵੀ ਔਰ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਮੇਲੇ ਵਾਂਗ ਹੁੰਦਾ, ਆਲਰੇਡੀ ਉੱਥੇ ਰੌਣਕਾਂ ਨੇ, ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੀਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਫਰੈਸ਼ ਕੋਈ ਗੰਨੇ ਦਾ ਜੂਸ ਪਿਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਛੱਲੀਆਂ ਭੁੰਨ ਕੇ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਕੋਈ ਜਲੇਬੀਆਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ, ਸੋ ਉਹ ਫੀਲ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਲਾਂ ਸਾਡੇ ਇੱਥੋਂ 1-2 ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵੀਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਾਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ, ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਐਡਵਾਂਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਲਰੇਡੀ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਫਰਾਈਡੇ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਲਾਈਵ ਟੈਲੀਕਾਸਟ ਹੋਏਗਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਸੈਚਰਡੇ ਦਾ ਵੀ ਸੰਡੇ ਮੇਨ ਜਲੂਸ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਅਸੀਂ ਬੋਲੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਰਵਾਨਾ ਹੋਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਵੱਲ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਵੀ ਅਸੀਂ
दो दिन तुहानू लभी है ना फिक्र करन लग जाओ और जेड़ा प्रोग्राम शहीद बेअंत सिंह सतवंत सिंह दी याद च बीते एतवार गुरुद्वारा साहब फ्लैशिंग पार्सन बुलेवार्ड ते होया है उदे च तुसी कल उस प्रोग्राम नू देख सकोगे और असी कोशिश करांगे मंडे साडी वापसी है क्यों और असी मंडे दा प्रोग्राम आके कर सकीए ते असी ए तुहाडे तो माफी भी चाहुंदे हां क्योंकि बहुत सारे जड़े ने वो वीर पैना महसूस करते ने एक दिन दे भी गैर हाजरी बर्दाश्त नहीं करते लेकिन ये भी जिथे कौम की एडी वड्डी गैदरिंग है और असी समझते हैं कि उदे राही अपने टीवी 84 राही असी तुहाडे तक भी उस आवाज नू पहुंचावांगे बिल्कुल एक्टिविटी जिवें तुसी कहे कि दुनिया भर च जिथे जिथे भी कोई सिख बैठा है वो जून 84 का घलूकारा होए हुण किसी नूं कहण दी लोड़ नहीं हुंदी गुरद्वारियां च पहलां तो ही प्रबंध हुंदे ने घलूकारा हफ्ता अखंड पाठ वड्डे शहीदी समागम और इस तरह नवंबर का पहला हफ्ता जिहड़ा ये दुनिया भर दे विच सिख इस नूं याद करदे ने गुरद्वारियां च भी लेकिन ये जदों असीं इत्थों दी पोलिटिकल प्रोसैस दे विच सिखां दा जिहड़ा हुण खास योगदान भी है पार्टिसिपेशन भी है अमरीका च लगभग 125 साल तो सिख आबाद ने कैनेडा च भी उन्ना पीरियड है कैनेडियन पार्लियामेंट असी गल कीती सी कि कैसे वो NDP पार्टी दे लीडर होन जगमीत सिंह और बाकी MPs ने भी इस दे उत्ते अपने जड़े ने वो व्यू दते ने इस तरह ब्रैम्पटन शहर का असी दस्या सी कि कैसे सिटी ने क्योंकि इस गल का ध्यान रहे कि कैनेडा दे विच खास तौर पर ओंटेरियो च सिख जेनोसाइड अवेयरनैस वीक दे थले इस नूं पिछले 6 साल तो सैलीब्रेट किया जा रहा है इस बार 6वां जिहड़ा वो सिख जेनोसाइड अवेयरनैस वीक है और जिथे उन्होंने अपने सिटी हॉल क्लॉक टावर के उत्ते ओरेंज जिहड़ा उस लाइट दे नाल नवंबर 84 दी नसलकुशी दा शिकार सिखां नूं याद कीता उत्थे असीं इह वी देखदे हां कि नौजवान कौंसलर हरकीरत सिंह जिन्हां ने अज बड़ी इंस्पायरिंग प्रेजेंटेशन मिनट डेढ़ मिनट दी दित्ती जिहदे च उन्हां ने जिथे मेयर दा थैंक्स कीता कि उन्हां ने ਉਹ ਫੁੱਲੀ ਕੋਆਪਰੇਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਦੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਇਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕੁਝ ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ US ਕਾਂਗਰੈਸ਼ਨਲ ਸਿੱਖ ਕੌਕਸ ਹੋਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਸੀ ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕੌਕਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਲਈ 2-3 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਖਤ ਵਰਕ ਸੀ ਇਹਦੇ ਬਿਹਾਈਂਡ ਕਿਉਂਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਟੇਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਗੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੋਕਾਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਚਰਚ ਐਂਡ ਸਟੇਟ ਦੀ ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੌਕਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਮਹਿਜ਼ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਡਿਨਰ 'ਤੇ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨ ਸੱਦ ਲਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੌਕਸ ਦਾ ਨਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ 'ਚੋਂ ਲੰਘਿਆ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਿੱਖ ਲਫਜ਼ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਇਕੱਲਾ ਇੱਕ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸੈਪਰੇਟ ਐਥਨੀਸਿਟੀ ਦੀ ਐਡਵੋਕੇਸੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਐਥਨੀਸਿਟੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੀ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ US ਸੈਂਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਡ ਐਥਨੀਸਿਟੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹਾਲਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ ਵਕਤ ਲੱਗੇਗਾ 1-2 ਹੋਰ ਸੈਂਸਸਿਸ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਕਿ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਕੋਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਾਰ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੀ US ਸੈਂਸਸ ਬਿਊਰੋ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕੰਸਰਨ ਨੂੰ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਦੋਂ US ਕਾਂਗਰੈਸ਼ਨਲ ਸਿੱਖ ਕੌਕਸ ਬਣਦੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ US ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਬੈਸਡਰ ਅਨੁਪਮਾ ਰਾਓ ਸੀ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫੋਰਨ ਸੈਕਟਰੀ ਬਣੀ ਹੁਣ ਉਹ ਰਿਟਾਇਰਡ ਹੈ ਪਰ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਫੋਰਨ ਪੋਲਿਸੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਉਹ ਐਜ਼ ਏ ਐਕਸਪਰਟ ਉਹਨੂੰ ਅੱਡ ਅੱਡ ਚੈਨਲਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੂਡੀ ਚੋ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਚੇਅਰ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੌਕਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੀ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ 2-ਪਾਰਟੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਡੈਮੋਕਰੈਟ ਨੇ ਰਿਪਬਲਿਕਨ ਨੇ
बेशक मेजोरिटी सिख जां जिहड़े इमीग्रेंट ने बाहरों आने वाले वह डेमोक्रेट हुंदे ने, लेकिन इहदे च भी कोई शक नहीं है कि रिपब्लिकन पार्टी का अपना एजेंडा भी है जिहड़ा कि कुछ मामलों दे विच फॉर हुंदा है। और अमरीकन जदों डिबेट करदे ने, एक जमाने च इह भी हुंदा सी कि जी असीं सोशली डेमोक्रेट हैं, फाइनैशली जां इकनोमिकल पॉलिसीज दे मामले च रिपब्लिकन है, क्योंकि इवें भी हुंदा है और वाइसा वर्सा भी हुंदा है। सो एक खुशी की गल रही है और मैं समझदा कि भी इस दे लई साढ़े वीर वधाई दे हकदार ने कि अज जदों असी US कांग्रेशनल सिख कॉकस की गल करते हैं तो 50 तो ज़्यादा कांग्रेसमैन जिन्हां दे विच डेमोक्रेट भी ने रिपब्लिकन भी ने इस कॉकस का हिस्सा ने। वक्तन बावक्तन जदों भी कदे मौका आंदा है, बेशक वो भारत दे विच ह्यूमन राइट्स वायोलेशंस दियां दे नाल रिलेटेड ब्रीफिंग्स होण, जदों मोदी इत्थे विजिट कीता है पहली बार ओबामा दे वेले उदों इस दे उत्ते स्पैशल हीयरिंग, और जून 84 नवंबर 84 नाल संबंधित जां उस तो पहलां असीं फार्मरस एजिटेशन वेले भी देखिया कि उस दे उत्ते जिहड़ा कांग्रेसमैन अपनी लाइन लैंदे ने। और हुण भी जदों ये जिहड़ा 37th दुखद याद असीं ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ 84 ਦੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਅਤੇ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮੈਰੀਕਨ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨ ਪੈਨਸਿਲਵੈਨੀਆ ਤੋਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ। ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਔਰ ਹਰਕੀਰਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੋ ਦੋ ਮਿੰਟ ਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਔਰ ਇਹ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨ ਨੇ ਬੜੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਮੈਡਮ ਸਪੀਕਰ, ਆਈ ਰਾਈਜ਼ ਟੂ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ ਦਾ ਨਵੰਬਰ 1984 ਐਂਟਾਈ ਸਿੱਖ ਰਾਇਟਸ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਸਿੱਖ ਮੈਸੈਕਰ। ਇਹ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨ ਨੇ ਬਰਨੈਂਡਨ ਬੋਇਲ ਪੈਨਸਿਲਵੈਨੀਆ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਊਸ ਆਫ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਟਿਵਸ ਦੇ ਫਲੋਰ 'ਤੇ ਕਿਹਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਸਿੱਖ ਪਿਛਲੇ 130 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨੇ, द मैसैकर अगेंस्ट द सिक्स बिगेन इन द कैपिटल टेरिटरी ऑफ डेली एंड नंबर ऑफ अदर इंडियन सिटीज ऑन नवंबर 1, 1984 फॉलोइंग असैसीनेशन ऑफ इंडियन प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी। और फिर सगों वेरवे च गए, द फस्ट लिख सिख लाइफ वॉज टेकन अर्ली दैट मॉर्निंग, द वायलेंस दैट लास्टड 3 days रिजल्टड इन थाउजेंड्स अपॉन थाउजेंड्स ऑफ कैजुअलिटीज इन द सिख कम्युनिटी। इन द आफ्टरमैथ ऑफ मैसैकर it was reported that nearly 20,000 were forced to flee, leading to countless displaced people. So unhone assi bahut var killings di gal karde hain, par kiven log gharon bekar hoye, apna sab kuch chhad chhada ke unhone ohdi figure 20,000 ditti hai. Aur eh jehda ohde ch unhone akhir ch kiya ke madam speaker, remembering the sikh massacre is a pivotal and historical step in the fight for justice and accountability for the families of all those victims. Aur assi congressman da bahut bahut shukriya ada karde hain Mr. Brandon Boyle. Isse tarah jive assi kehya ke vi added tarikeyan de naal, aur mainu yaad hai ke kuch vare pehla jadon main Surrey British Columbia visit kar reha si, aur kuch gursikh veer jehde samajhde si ke vi assi kiven November 84 di nasalkushi nu एक यूनीक ढंग दे नाल याद भी करिए, जिहदे चों प्रोडक्टिविटी भी होए और साडी गल भी अगे तुरे। और उन्होंने जिहड़ा बहुत वड्डी ड्राइव अज कनेडा च सब तो वड्डा सिख नेशन दे नां थले एक ग्रुप बन चुका है, जिन्हां ने हज़ारां लोकां दी जान बचाई है ब्लड डोनेशन दे नाल, क्योंकि ये ज्यों ही अक्तूबर दे लास्ट वीक तो प्लैनिंग शुरू हो जाती है और नवंबर दे महीने दे विच वड्डे पैमाने दे उत्ते ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਲੱਡ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਕੈਂਪ ਲਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਇਹ ਸਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਟਰਾਂਟੋ ਤੱਕ ਈਸਟ ਕੋਸਟ ਟੂ ਵੈਸਟ ਕੋਸਟ, ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵੀਰ ਕੋਈ ਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮਤਲਾਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਹਰ ਥਾਂ ਅਜੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ, ਅਜੇ ਅਮਰੀਕਾ 8 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਣਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਲੋਕਲ ਬੱਸਾਂ ਰੈੱਡ ਕਰੋਸ ਦੂਸਰਾ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ 3 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਲੱਡ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਈਵ ਹੈ ਬੜੀ ਜ਼ੋਰ ਸ਼ੋਰ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ,
और इस तो इलावा हुण असीं गल करदे हां कि अज जिहड़ा एक बहुत ही पावरफुल इफेक्टिव और जिहदे च जज्बात भी सी फैक्ट्स भी सी और असीं जदों अमरीका दे विच सिखां दी पोलिटिकल पावर दी गल करदे फिर मेरा जिहड़ा इशारा है उस वैबीनार वल है जिहड़ा अज इस सिख कॉकस वालों और इस नानू अमेरिकन सिख कॉकस कमेटी ये लफ्ज़ कुछ थोड़े बहुत मैं टेक्निकली एग्जैक्ट कहने पैंदे ने क्योंकि सिख कॉकस दे विच अपने आप च तो कांग्रेसमैन ही उहदा हिस्सा हुंदे ने लेकिन कम्युनिटी दे नाल जिहड़ा लियाजन करना है जां उहनां दे राहीं जिहड़ा ये सारी एक्टिविटी हुंदी है पोलिटिकल एक्शन कमेटीज़ अपने तौर पर हुंदियां ने लेकिन ये अमेरिकन सिख कॉकस कमेटी है जिस नूं जिहड़ा हैंडल हरप्रीत सिंह संधू करदे ने और अज दे इस वैबीनार दे विच 80 तो ज़्यादा जिहड़े पार्टिसिपेंट राउंड द ग्लोब सन और उहदे च कोई इहदे च दो रावां नहीं ने कि पंजाब दी जदों असीं गल करिए जिथे जगमोहन सिंह टोनी जिहड़े वर्ल्ड सिख न्यूज़ दे एडिटर ने उह इक प्रेजेंटर भी सन उत्थे दल खालसा दे आगू सरदार हरपाल सिंह चीमा यूथ विंग दे परमजीत सिंह मंड इन्हां ने भी शिरकत की पर इस तो पहला कि मैं होर पार्टिसिपेशन्स की गल करा मैं ये भी दस दें कि भी इहदे च दोनों ही को चेयर जदों असी डेमोक्रेट्स दे को चेयर की गल करते हैं तो जॉन गैरमंडी क्योंकि जिस शहर यूबा सिटी असी जा रहे हैं जॉन गैरमंडी पिछले कई टर्म्स तो मेरा ख्याल है शायद 20 साल हो गए होने उन्होंने कांग्रेसमैन बने वो यूबा सिटी नूं रिप्रजेंट करते हैं सिखां नूं बहुत चंगी तरह समझते हैं मेले वाग ही आके समोसे जलेबियां भी इंजॉय करते हैं और एक सीनियर क्योंकि हुण प्रेजिडेंट वाइट हाउस डेमोक्रेट्स का है और जॉन गैरमंडी वैसे भी एक हैवी वेट कांग्रेसमैन है सो अज दे इस वैबीनार दे विच दोनों कोचेयर और दूसरे पासे डेविड वेलेडो फ्रेजनो जिहड़ी साडी सेंट्रल वैली है जिथे सिख जदों ब्रिटिश कोलंबिया चों अमरीका वल तुरे पोर्टलैंड सीएटल उत्थों सेंट्रल वैली च आए और ये सारा ही एरिया फ्रेजनो क्रदर और इस सारे नूं जिथे कदे अमरीका जिहड़े स्टूडेंट सिख स्टूडेंट पढ़न लई आउंदे सी 60s 70s भी वह समर जदों ब्रेक हुंदा इत्थे वो फ्रेजनो और यूबा सिटी चले जाते खेतों में काम करने उत्थों पैसे भी बना के लिया नाले कहते साग मक्की की रोटी मिलती है अपने लोगों सो ये जिहड़े मिस्टर डेविड वेलेडो ने ये फ्रेजनो नूं रिप्रजेंट करते हैं रिपब्लिकन ने क्योंकि फार्मर बैल्ट है और वो जिहड़ा उन्होंने अपनी ओपनिंग की हालां ओपनिंग तो जाहिर है कि जिहड़ी असीं कांग्रेशनल कमेटी की गल करते हैं हरप्रीत सिंह संधु जिहड़े कल्ले ही नहीं लम्मे चम्मे खूबसूरत उन्हां दा दी कमांड भी जबान दे उत्ते भी और जिवें उन्हां दा एक खुद भी वह कौंसलर रहे एलसा ब्रांटे तो विद इन सिस्टम समझते हैं क्योंकि जिहड़े साडे जोक जां साडा अंदाज है असीं तां देसियां नूं ही डील कर सकते हैं वह यंग स्पोर्ट्समैन छोटी उम्र दे विच आए और अमेरिकन सिस्टम दे विच दर्शक जिहदी जिहदी असीं गल करांगे दर्शक उन्हां दीआं पिक्चर्स भी देख सकते हैं सो उन्होंने मॉडरेट किया इस सारे सैशन और जाहिर है कि दोनों ही को चेयर जिन्हों का मैं जिक्र किया है जॉन गैरमंडी और डेविड वेलेडो और पहली बार मैं मिशीगन तो कांग्रेस वूमेन हार्ली स्टीवंस उन्होंने सुनने का मौका मिले व्हाट ए पैशनेट प्रेजेंटेशन उन्होंने और वो भी उतों ही मिशीगन के उस एरिए आते हैं जिथे दो गुरुद्वारे ने और उन्होंने बड़े माण दे नाल कहा कि भी मैं गुरुद्वारे च जांदी हां और जो मैं सेवा दा कॉन्सैप्ट देखिया सिखां दे विच और दूसरा वो बड़ा टचिंग है और ये ह्यूमैनिटेरियन और बड़ी फोर्सफुली उन्होंने जिथे जदों ये सारी असी डिस्कशन नूं देखांगे और बहुत जल्दी सिख कॉकस वालों इनू जिहड़ा रिकॉर्डिंग की गई है सारे प्रोग्राम की 1.5 to 2 hours का प्रोग्राम है उस नूं वो पब्लिक करनगे लेकिन मैं जे दस दिया कि भई हर ये तीनों ही दोवें कांग्रेसमैन और ये कांग्रेस वूमेन मिस्टर हेली स्टीवंस और जेडे पेंसिलवेनिया तो और इस वेले काफ़ी फैसिलिटेट करते हैं सिख कॉकस के काम में एक कांग्रेसमैन रहे पैट्रिक मीहान उन्होंने भी बिल्कुल प्रिपेयर्ड स्पीचेस सी ये साडे वांग नहीं हुंदा कि भी तुसी किसे नूं आवाज़ मार ली वो बोली गया रुकया ही नहीं उन्होंने
सारे कैलकुलेटेड कमेंट से और इस सारे दे नाल जेड़ी मैं समझदा भी स्कॉलर स्कॉलर ही हुंदा और सेंटा क्रूज यूनिवर्सिटी तो डॉक्टर शॉन निकल्स ये बीबी है और ये पॉलिटिकल साइंस की प्रोफेसर है और उदा फील्ड ही ह्यूमन राइट्स और उन्हें इन्नी खूबसूरत प्रेजेंटेशन दिती कि भी ये इकोनॉमिक्स का की ताल्लुक हुंदा है जदों जेनोसाइड वापरदे ने इकोनॉमिक्स किवें इफेक्ट हुंदी है और इकोनॉमिकल एजेंडा जिहड़े परपीटेटर हुंदे ने उन्हां दा की हुंदा और उन्हें जिस खूबसूरती नाल इहनूं रिलेट कीता फार्मर्स एजिटेशन दे नाल कि भी ये जिहड़े तीन खेती कानून आए ने ये जिहड़े सिख ऑलरेडी पोलिटिकली ओप्रैसड ने पंजाब च उन्हां नूं हुण इकोनॉमिकल ओप्रैशन दा वी जिहड़ा उह शिकार बनाया जा रहा है और चंगी गल ये सी कि सारे ही कांग्रेसमैन ने फार्मर एजिटेशन की सपोर्ट दे विच गल कीती आवाज़ चुकी और इस दे नाल नाल जे असी अपने स्कॉलर्स की गल करिए जगमोहन सिंह टोनी बेशक उन्हां दी प्रेजेंटेशन लंबी सी और जाहिर है खुद वो जदों जून 84 का घलूकारा हुंदा है मुंबई दे विच वो प्रोफेसर सन जिहड़े और उन्होंने अपना करियर छड़िया लंबा वक्त सफ़र किया और जे कुछ फ्यू इंटेलैक्चुअल्स कहना होए सिखां दे विच उत्थे बैठे जिहड़े बोल्डली काम करते हैं जिहड़े कश्मीरी इशू की नुआंस समझते हैं पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस समझते हैं और वर्ल्ड सिख न्यूज़ के राही जिहड़ा मैं भी कई बार कुछ यूनीक इनफॉर्मेशन जो मैं लैनी चाहवां तो वर्ल्ड सिख न्यूज़ उन्हां दा अपना पेन भी वो बड़ा जिहड़ा वो बेखौफ होकर चलाते हैं और वो समझते हैं जर्नलिज़म दियाँ नुआंसिज भी हिंदुत्ववादी मैंटैलिटी भी और उन्होंने प्रेजेंटेशन उन्होंने जिते रवांडन जेनोसाइड की गल की उत्थे उन्होंने अमरीकन सिस्टम नू भी कहा कि भाई गल ये नहीं है कि भी जिन्होंने किया उन्होंने तुसी सजा दिती ये जिहड़ी मैंटैलिटी जां माइंडसैट जिते सिखां नू टारगेट किया गया अज जे तुसी देखो कि हिंदुत्ववाद दीआं ये फोर्सिस कित्थों तक उन्हों लै आईआं ने और उन्होंने एक वास्ता पाउण दी गल ही सी कि भाई तुसी जे इस आवाज़ नू नहीं सुनोगे और फिर बेशक तुसी मते करदे हो जां तुहानू ह्यूमन राइट्स दीआं रिपोर्ट्स जां दूजियां भी आंदियां ने लेकिन गल ये है भी एक्शन की है असी देखना चाहुंदे हां कि भी और खास तौर ते उन्होंने कांग्रेसमैन और दूसरियां नू कहा कि भाई कुछ ना कुछ जिहड़ा ये इन एक्शन नज़र आना चाहिए और उन्होंने ये भी कहा कि भाई असी ये नहीं है कि भाई असी तुहानू कहिंदे हां कि इकोनॉमिकल सैंक्शनज ला दिओ इंडिया ते लेकिन और बाकियों ने भी कहा कि ये तुहाडे कोल क्योंकि हुण तुसी ट्रेड पार्टनर भी इंडिया नू बनाया है अपना रीजनल पार्टनर भी बनाया होया ते तुहाडा मोर उन्हां ते प्रैशर होना चाहिए तां कि तुसी उन्हां नू एक पासे अकाउंटेबल बनाओ और जदों असी अकाउंटेबिलिटी की गल करते हैं जाहिर है कि भाई ये जिस पासे इंडियन स्टेट जा रही है और उन्होंने जगमोहन सिंह होरां दी अखीर चीज़ सी प्रेजेंटेशन और उन्होंने कहा कि भाई ये जिधर नू जा रहा है सानू नहीं पता असी कित्थे एंड होवांगे पर तुहानू वास्ता है कि भाई तुसी इस दे उत्ते कुछ करो और साड़ी बच्ची अमेरिका च तेजकरन कौर यंग हुण वकील भी सिखी सरूप दस्तार जार और जिहड़ा पैशन और मैं बाद दे विच वी कहा मैं क्या कुड़ी है तू आप भी रोंदी है बाकियों नू भी रवा दिंदी और उन्होंने जिस अंदाज दे विच सिखी नू डिफाइन कीता है सिख फिलोसफी और जदों उन्होंने ये 68 तीरथ सगल पुन जी दया परवान एक इन्नी खूबसूरत इंटरप्रिटेशन सी पढ़ते तो असं भी हैं सारे 12 माह भी पढ़ते हैं सुखमणि साहब भी पढ़ते हैं पर उन्होंने कहा कि हुण हिंदू थॉट दे विच जां हिंदू मजहब दे विच 68 तीर्थां दी गल हुंदी है 8 ते 60 दा मतलब टोटल 68 और सारी उम्र उन्हां दा कर्मकांड जिहड़ा इस पासे घुमाई जांदा है कि भी तुसीं 68 गंगा जमुना फिर धाम फिर पुरियां फिर पता नहीं कित्थे कित्थे घुमाउंदे ने और इहदा जिक्र करदे आ गुरु साहब ने कहा भी तुसीं सारे भावें 68 तीर्थां दे उत्ते भी जाओ फिर दान की बड़ी अहमियत ब्राह्मण ने गिनाई हुई है वो तो राजियां तो राज ही दान च मंग लैंदे सी राजे बाहर ब्राह्मण अंदर ते उन्हां नूं कोई आरे नाल चीरण दा सी कि तुहानूं शिवपुरी मिल जाए पहुँच जाओगे पर गुरु साहब ने फरमाया कि भाई ये जिहड़े ने किसे अर्थ नहीं ने 68 जिहड़ा असल पार्ट है जी दया कंपैशन कंपैशन फॉर द लाइफ और यही उन्होंने कहा कि भाई जदों जो कुछ नवंबर 84 च
वापर है, जो अज वापर रहा है, जिस किस्म के हालात ने, और एज ए लॉयर उन्होंने अपना केस क्योंकि अमेरिकन्स नूं वो एड्रेस कर रहे थे उन्हां तक, उन्होंने उन्होंने मार्टिन लूथर किंग नूं भी कोट किया, टॉमस जैफरसन नूं भी किया, और ये सारे दे थले अल्टीमेटली यही सी कि भाई असी सरबत दा भला मंगण वाली कौम है, सिक्खी दे विच रहम भी है और जस्टिस दे लई खलोना भी है। गुरु गोबिंद सिंह साहब ने सानू यह कहा कि भाई उन्होंने कोट किया कि भाई एक पासे वो ने जड़े जुल्म करते हैं जड़ा कि पाप है, जुल्म करना सिन है, पर जड़ा जुल्म हुंदा देख के चुप है उस तो भी वड्डा सिनर है, उस तो भी वड्डा पापी है, क्योंकि जुल्म नू वंगारना जड़ा है वो सब तो अहमियत वाला है। और मेरा ख्याल है कि मैं आलमोस्ट जिन्ने पार्टिसिपेंट, हाँ टिम उप्पल कैनेडा तो मैंबर पार्लीमेंट जड़े एडमिंटन तो ने, हालां मैं जानता उन्होंने फादर नू भी मैं जानता, जो पहली बार असी 90s दे विच गए, छोटे छोटे सी सारे, पर ये टिम उप्पल इस वेले कंजरवेटिव पार्टी का मैंबर पार्लीमेंट है, मिनिस्टर भी रहा कंजरवेटिव गौरमेंट, और उन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन दे विच कहा कि भाई मैं जो आया कैनेडा दे विच मैं ज्यूइश हॉलोकॉस्ट ते फोकस्ड म्यूजियम बनाने जिहड़ा कि हुण ओटवा दे विच यादगारी खोले के कीता, और जो कुछ उदों हिटलर ने नाजी ने किया उही सिखां दे नाल और बाकी अकलीयतां दे नाल हो रहा, और उन्हां दी प्रेजेंटेशन भी बिल्कुल टू द पॉइंट, और एक जदों असीं नॉर्थ अमेरिका दे दोनों ही पासे लॉ मेकरस देखदे ते फिर ये अपने आप दे विच एक इंपॉर्टेंट पार्ट सी। डॉक्टर पितपाल सिंह जिहड़े कोआर्डीनेटर ने अमेरिकन सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे, वो नाल असिस्ट कर रहे सी हरप्रीत सिंह संधू होरां नूं, और कंकलूजन दे विच यादविंदर सिंह जिहड़े प्रेजिडेंट रहे अमेरिकन सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे, उन्होंने सब का शुक्रिया अदा किया, और अज की गैदरिंग दे विच जे किसी की एबसेंस रड़की तो वह डॉक्टर इकदार करामत चीमा सन, क्योंकि उन्हों का कोई रुझेवा से नहीं आ सके, लेकिन उन्होंने जोड़ा रैकगनाइज भी किया और उन्होंने एबसेंस भी महसूस हुई, क्योंकि उन्होंने एक अपना स्टाइल है और जिस बोल्डनैस के नाल आर्टिकुलेट करते हैं, क्योंकि बहुत बारी यूनिवर्सिटीज के स्कॉलर या लॉ मेकर तो बच बचा के निकलते हैं, और अमरीकन लॉ मेकर तो खास तौर पर इन्हों का तो यही होंगे ना कि भाई आई थिंक दिस इज़ द थिंग, मे बी एनअर व्यू इज़ आलसो, फिर ये कहे कि भाई ताड़ी एक हाथ नाल नहीं वजदी, उन्होंने पहली बारी स्कॉलर मिले मैं क्या जी चपेड़ एक हाथ नाल वजदी, एंड शी स्टार्टेड लुकिंग एट मी, मैं क्या जी हाँ जदों एक जालम है जां दूजा है, दूजे दो हाथ तो तार ने कि दूजे दे कोल बराबरी दे उत्ते खलोता होए, जिन्हां हकूमतां दे कोल पावर है जे उन्होंने मिथ्या होया भी तुहानू कुटना है, तुहानू सबक सिखाना है, और जो कुछ जून 84 च नवंबर 84 जां पिछले 37 सालां तो हो रहा है ये तो यही है कि सिखां नू सबक सिखाना है। और मैं कंकलूजन दे विच ये कहांगा कि दोनों ही मैसेजेस जिहड़े कांग्रेसमैन पेंसिलवेनिया तो हाउस दे विच मैंडेट मिलदा, और हरकीरत सिंह जिहड़ा जिन्हां ने ब्रैम्पटन सिटी कौंसल दे विच कौंसलर ने एड्रेस किया उसनूं प्ले करदा जी राज साहब। Madam Speaker, I rise to recognize the November 1984 anti-Sikh riots in India, also commonly referred to as the Sikh Massacre. Sikhism, which originated in Punjab, India, saw its followers first begin immigrating to our shores nearly 130 years ago. The Sikh community is one of the largest in the world, with roughly 30 million followers globally and more than 500,000 here in the United States. The massacre against the Sikhs began in the capital territory of Delhi and a number of other major Indian cities on November 1, 1984, following the assassination of Indian Prime Minister Indira Gandhi. The first Sikh life was tragically taken early that morning. The violence, which lasted 3 days, resulted in thousands upon thousands of casualties among the Sikh community. In the aftermath of the massacre, it was reported that nearly 20,000 were forced to flee, leading to countless displaced people. Madam Speaker, remembering the Sikh massacre is a pivotal and historic step in the fight for justice and accountability for the families of all those victims. I thank you and yield back.
Thank you, Mayor Brown, and good morning, everybody. I would first like to begin today by acknowledging that this week marks 6th Genocide Awareness Week here in Brampton. Brampton is home to an incredible, dynamic Sikh community whose vibrancy contributes to the social, political, and economic fabric of our city, province, and country. Through formal recognition of this week, we honor those impacted by the genocide and other atrocity crimes perpetrated by the government of India in 1984 and years that followed. Sikh Genocide Awareness Week provides an opportunity for all of us to learn and reflect. Through acknowledgement of the genocide, we take the collective step forward in supporting the community's healing. From November 1st to November 3rd, the City of Brampton Clock Tower has been lit orange as we honor those whose lives were taken too soon and those whose lives continue to be impacted by intergenerational trauma and grief. I would also like to acknowledge that tomorrow marks another very important day for members of our community. On behalf of the City of Brampton, I want to wish our residents a happy Diwali and Bandi Chhod Divas. This year, short-range fireworks are permitted for Diwali and Bandi Chhod Divas on private property in Brampton tomorrow, November 4th. If you choose to gather with friends and family, please keep health and safety at top of mind and keep loved ones and our community safe. Practice good hygiene, physically distance, and stay home if you are unwell. When using short-range fireworks, please follow all safety precautions. Have a container of water or a hose line filled with water available. Do not light a firework from your hand, and always allow all fireworks to cool before disposal. And remember, fireworks are not permitted on the street, sidewalks, within city parks, or on municipal or school properties. Lastly, please ensure that if you purchase fireworks, you do so from trained and licensed retailers. A list of licensed retailers in Brampton can be found at www.brampton.ca. Let's have a safe, healthy, and happy Diwali and Bandi Chhod Divas. Thank you, and I'll now pass it back on to Mayor Brown.